Hi there. So another day, 20th July, and here's another typing paragraph. And honestly, every single day is proving one thing that कोई भी predict नहीं कर सकता what kind of paragraph you will get in your exam. So if you are still practicing only on one or two passages again and again, please stop doing that because I am providing you with all the passages and shifts of passages that have been asked till now the exam on my telegram channel, so you can join it from the link in the description so that everybody gets that equal practice chance and let's help each other. So before we jump into today's paragraph, हम देख रहे हैं that we got to know actually कि जो ये टाइपिंग टेस्ट है इट्स नॉट अ कॉन्टीन्यूअस प्रोसेस. संडे एंड सैटरडेज आर ऑफ, तभी जो ये अभी पेपर्स हो गए एवरीबडी हैज़ दैट कन्फ्यूजन कि पेपर थे तो टाइपिंग होएगा एंड ऑल दोज थिंग्स. तो आई थिंक दैट इज़ क्लियर नाउ. एंड अभी लाइक मौसम अच्छा हो रहा है, लाइक बारिश वाला, but it's not good for everybody because there are some areas that are facing some difficult situation. So I genuinely hope कि you and your families are safe and take care of yourself. So let's come to the today's paragraph. Like this one was the most difficult out of the paragraphs that have been asked today. तो इसमें था कुछ वर्ड्स वगैरह डिफ़िकल्ट, ठीक है, लाइक नंबर्स वगैरह नहीं पूछे गए हैं इसमें, बट पंचुएशंस आर देयर एंड पैरेंथेसिस भी इतना नहीं है आई थिंक इतना नहीं है इसमें, बट देयर इज़ लाइक एंटरिंग एंड एवरीथिंग. तो आई होप यू नो दैट एंड दिस सेमीकोलॉन थिंग इज़ देयर. देन उसके बाद अभी तक का टिल नाउ सबसे जो डिफ़िकल्ट पैसेज था अभी तक का दैट वाज स्टिल ह्यूमन राइट्स वन. मुझे तो बहुत लगा, आपका पता नहीं, बट मुझे बहुत ज़्यादा लगा था वो डिफ़िकल्ट. मतलब कंपैरेटिव जो भी ये पूछ रहे हैं ये मॉडरेट लेवल पे पूछ रहे हैं. आई विल नॉट से कि एकदम ईजी, मॉडरेट लेवल. एंड वो वाला जो था वो थोड़ा हार्ड लेवल का था. सो नाउ आई नो एवरीबडी वॉन्ट्स टू इंक्रीज़ देयर स्पीड, है ना, मुझे भी करना है. इनफैक्ट मेरी भी स्पीड अभी तक इसी में 45 प्लस एंड ये 50s के बीच में अटकी हुई है. आई ऑल्सो वॉन्ट टू इंक्रीज़ इट, लाइक एटलीस्ट 60s तक पहुंच जाए. 60 है ना, 70 वुड बी वेरी वेरी एम्बिशियस ऑफ मी, बट हर किसी को चाहिए. तो अभी सभी यही कर रहे हैं कि स्पीड मिल जाए किसी तरह, बट यू विल नोटिस वन थिंग कि अगर आप स्पीड को चेज़ करते हो तो एक्यूरेसी ऑटोमेटिकली कम हो जाती है. बट प्लीज़ डोंट डू दैट, ठीक है. इफ़ यू वांट टू बिल्ड स्पीड, डोंट चेज़ इट. पहले अपनी एक्यूरेसी को मेंटेन करो, ठीक है. एक्यूरेसी इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट फैक्टर गाइस. वहाँ पे इट्स हर किसी का ना एक्यूरेसी की वजह से थोड़ा हो रहा है काम ख़राब. आई नो इट्स वेरी डायलेमिक सिचुएशन, है ना, कि अगर वहाँ पे हम एक्यूरेसी को देखते रहे तो वर्ड्स पर मिनट कम आएंगे, नंबर कम हो जाएंगे. बट अगर हम एक्यूरेसी को ना देख के स्पीड को बढ़ाएं तो कहीं एक्यूरेसी की वजह से नहीं रह जाएं. आई नो एवरीबडी हैव दिस सिचुएशन, क्योंकि मुझे पता है, आई एम ऑल्सो फेसिंग दिस सिचुएशन. बट एटलीस्ट आई एम नॉट सेइंग कि एकदम 100% एक्यूरेसी लेके आओ या 98% पर रहो. क्या करना है इतनी एक्यूरेसी का? दैट्स नॉट समथिंग टू बी प्राउड ऑफ, ठीक है. आप एटलीस्ट अपनी एक्यूरेसी जो 96 एंड 94% पे लाओ, वहाँ तक अपनी स्पीड को पुश करो, बट उससे ज़्यादा नहीं. और अगर यहाँ पे कर रहे हो तो वहाँ पे भी सेम लेवल होना चाहिए, ठीक है. तो लाइक अगर घर पे आप 96 करते हो तो वहाँ पे आप ना 94 तक गिर सकते हो, ठीक है. इससे ज़्यादा नहीं. यू कांट टेक दैट रिस्क, ठीक है. पास करना भी इम्पॉर्टेंट है. इट्स नॉट अबाउट क्वालिफिकेशन ऑन लाइक क्वालिफाई ओनली, आई नो, क्योंकि इसमें नंबर्स वगैरह ऐड हो रहे हैं, बट स्टिल, ठीक है. तो उसका मेंटेन करना. एंड हाँ, यू कैन डू वन थिंग. आप ये पैराग्राफ्स तो कर रहे हो टाइप, इससे इसके साथ साथ जो डिफ़िकल्ट पैराग्राफ्स होते हैं ना, बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट, लाइक उनको प्रैक्टिस करो, ठीक है. सो दैट यू कैन हैंडल एनी थिंग ऑन दैट एग्ज़ाम डे, ठीक है. आपको एग्ज़ाम ईजी लगना चाहिए कंपैरेटिव टू योर प्रैक्टिस, ठीक है. प्रैक्टिस इतनी अच्छी करो. एंड अदर थिंग आई वुड से
कि बस इस चीज़ को मेंटेन रखो एंड ऑल्सो मेरे को प्रैक्टिस करने के बाद अपना वर्ड्स पर मिनट एक्यूरेसी बताओ एंड